तो ये आज हमारे पास एक बड़ा साइज का जार आया बनने के लिए और इसमें बुश कटा हुआ था, काफ़ी शोर भी कर रहा था, आवाज़ कर रहा था, पर लीकेज भी कर रहा था। तो इसको चलिए खोल लेते हैं। और समस्या ये होती है, कुछ लोग पूछते हैं कि किधर से लगाना चाहिए, पीछे से लगाना चाहिए, बुश को ठोक के निकालना चाहिए या आगे से ठोक के निकालना चाहिए। तो हमेशा ध्यान रखें, इस तरीके के सॉकेट में आप पलट के ऐसे एक गिट्टक रख लें। आपके अगर पास बम्बू हो तो ज़्यादा अच्छी बात, तो ऐसी एक पिन हो तो और अच्छी, नहीं तो आप किसी राड का भी सहारा ले सकते हैं। तो ऐसे पलट के और पीछे से ठोक के निकालें। तो ये देखिए निकल आया 089 नंबर का। ये मीडियम साइज़ का बुश है, ना बड़ा है ना छोटा, बीच में है। तो और जब इसको लगाएंगे तो सीधा करके ऊपर से हल्की पिन लगा के थोड़ा सेट कर लें और सेट करने के बाद फिर लकड़ी के गिट्टक लगा के उससे ठोक दें। तो निकालें पलट के और लगाएं फिर सीधा करके। ये सही तरीका है, ये नए लोगों के लिए जानकारी है। उसके बाद जब ये लगाने के बाद उसमें आप साफ डालेंगे, थोड़ा टाइट चले, क्योंकि यहाँ पास सिकुड़ जाता है ठोकने पर। तो ऐसा एक टूल ट्रिमर आता है, उससे आप इसको चला सकते हैं और चलाने के बाद आयलिंग करके बांध दें। तो ये ध्यान रखें हमेशा